हेलो गाइस, आज के हमारे न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत। तो आज हम आपके लिए एक सरप्राइज़ लेके आ चुके हैं। तो आप गैस करके बताओ कि सरप्राइज़ क्या है। आपको पता नहीं होगा तो हम आपको दिखा देते क्या हमारा सरप्राइज़ है। ये हम एक मुर्गे का बच्चा ले आए हैं। देखो गाइस, तो गाइस आज के व्लॉग में बस इतना ही। अब हम रोज़ व्लॉग डालेंगे टाइम टू टाइम, तो इसीलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाय बाय।